عن ابن عباس رضي الله عنه قال بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بأس معاذا إلى اليمن وقال إنك تأتي قوما أهل كتاب فدوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله فإن هم فعلوا ذلك فعلموا أن الله فرض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة وإن هم فعلوا ذلك فعلمهم أن الله فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم فإن هم فعلوا ذلك إياك كرائم أموالهم اتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا اور فرمایا کہ دیکھو تم ایک ایسی قوم پر کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب کہلاتے. دوسری قوم بھی تھے لیکن زیادہ تعداد اکثریت تو اہل کتاب کی تھی. تم انہیں پہلے اس بات کی دعوت دو کہ وہ اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. اگر وہ تمہاری بات مان لیں تو پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ تم ان کو بتاؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دن رات میں پانچ وقت کی نمازیں ان پر فرض ٹھہرائی. پھر اگر وہ یہ کام کرنے لگیں نماز پڑھنے لگیں تو ان کو بتاؤ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے مالوں میں صدقہ یعنی زکوٰۃ کا زکوٰۃ اور صدقہ کبھی صدقہ کہا جاتا ہے کبھی زکوٰۃ کہا جاتا ہے صدقہ فرض ٹھہرایا ہے جو عمرہ سے لیا جائے گا اور فقراء میں تقسیم کیا جائے گا. اگر یہ بھی تمہاری بات مان لیں تو تم جو ہے ان کے عمدہ مالوں سے بچتے رہو ان کے عمدہ مال لینے سے بچو. اور پھر فرمایا کہ تم مظلوم کی بد دعا سے بچتے رہو کیونکہ اللہ اس کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا. تو کل دو دن سے نماز کے بارے میں آپ کے سامنے حدیثیں آئیں تو قرآن مجید کے اندر جو ہے 82 مقامات پر وقیم الصلاۃ واتو الزکات نماز کو قائم کرو زکوٰۃ دو. تو زکوٰۃ اسلام کا تیسرا رکن ہے اور آپ سب کو معلوم ہے اس سے پہلے میں بیان کیا تھا کہ جب اللہ کے رسول کی وفات کے بعد ابو بکر صدیق خلیفہ بنا گئے تو کچھ قبیلوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے دیا کرتے تھے اب کیوں نہیں ہم نہیں دیتے جاؤ بولے انکار کر دیا تھا انہوں تو ان کو مرتد قرار دیا گیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے جہاد کہہ رہا تھا کیا سب لوگ بولے نہیں کلمہ پڑھتے ہیں نماز پڑھتے کلمہ نماز کافی نہیں ہے دین کا یہ رکن ہے. مال اللہ کا حق ہے نماز بدنی عبادت ہے اور زکوٰۃ جو مالی عبادت ہے اس میں جو بھی جو انکار کرے گا وہ کافر ہو جائے گا. میں ان کے جہاد کروں گا. تو سب لوگوں نے بات مان لی بالکل صحیح بات ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی. تو اس کے بعد سے جو ہے زکوٰۃ کو جو بھی آج بھی انکار کرے گا تو کافر ہو جائے گا. تر کو اس زمانے انکار کیا تو نہیں آج بھی کہاں گا زکوٰۃ صاحب کیا دینے گا ہمارا مال لیجیے تمہارا مال ہے کون دیا مال تم کو. ایک صاحب کا کل فون آیا تھا نہیں ہمارے والدین دے رہے نہیں ہمیں زکوٰۃ کیا دینا اگر بیٹھیں گے کیا کر سکتے. تو دین کی ترتیب ان کو معلوم نہیں. تو زکوٰۃ اسلام کا پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے. تو نماز صرف بدنی عبادت ہے اس کے نماز نہیں پڑھے گا تو تمہارا نقصان ہوگا. روزہ بھی بدنی عبادت ہے. زکوٰۃ کے اندر ایک تو اللہ کا حق ہے دوسرے بندوں کا حق ہے. اللہ کا حق بھی مال کے وجہ سے اللہ کا حق ہے. پھر یہ مال کہاں جانے والا بندوں کی طرف جانے والا ہے. دو کا حق ہے اس کے اندر. تم زکوٰۃ دینے سے دو حق مارے جائیں گے یاد رکھو. تو زکوٰۃ کا نظام اللہ نے ایسا بنایا ہے زکوٰۃ کا اور میراث کا. اس کی وجہ سے مسلمانوں کے جو معاشی مسائل ہیں تقریباً سب حل ہو جائیں گے. زکوٰۃ صحیح طریقے سے نکال کر صحیح طریقے سے ادا کی جائے اور کسی کے انتقال کے بعد جو مال چھوڑتا ہے ترکہ چھوڑتا ہے اس کو صحیح طریقے سے تقسیم کیا جائے. بس یہ دو چیزیں کریں تو مسلمانوں کی غربت بڑی حد تک کم ہو سکتی ہے. سوکار بننے کی بات نہیں ہے غربت بڑی حد تک دور ہو سکتی ہے. تو زکوٰۃ جو ہے صاحب نصاب پر سال ہونے کے بعد جو ہے فرض ہے. ہر آدمی تھوڑا سا مال لگتا ہے اس کو فرض نہیں. صاحب نصاب کس کو کہتے ہیں جس کے پاس جو ہے 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونا ہے. وہ زمانے کے اندر جو ہے دونوں قیمت تقریباً اپروکسیمیٹ قریب قریب تھی. آج بہت بڑا تفاوت ہو گیا ہے. تو اس لیے ہمارے علماء نے اقرار دیا ہے کہ 52.5 تولے چاندی اسی کو سلیب بنا دیں. سلیب کیا ہے اب 52.5 تولے چاندی یا اس کی رقم آپ کے پاس ہے. اس کے بعد یہ شرط ہے کہ تمہاری بنیادی ضرورتیں پورا ہوں بیسک نیڈس روٹی کپڑا مکان. پھر آج تو سواری بھی ضروری ہے. کوئی آدمی پیشہ کرتا ہے تو پیشے کے اوزار ضروری ہیں. عالم ہے تو کتابیں ضروری ہیں اس کے لیے.
तो ये ज़रूरी चीज़ों के बाद जो गैर ज़रूरी चीज़ें हैं, लग्जरीज तो जो है लाजनीज गया, हमको जो है फ़लाँ होना, वो होना, ये होना, आपकी बुनियादी ज़रूरतें कितनी वो पूरा कर लो। अब कोई पैसा रखता है नहीं, सब बेटी की शादी है अभी 5 साल के बाद, नहीं वो भी नहीं, बुढ़े के बाद हम क्या खाना, अरे बुढ़े बाद क्या, अल्लाह खिलाने वाला है, क्यों पैसा ना, वो सब काट रखें जिनमें पैसे है, अब उसे कहा देगा तो कैसा, नहीं उसकी तकात देना पड़ेगी। तुम्हारी फ़िलहाल की बुनियादी ज़रूरतें पूरा हो चुकी हैं, तो इसके बाद जो है साल होने पर अल्लाह ताला कहता है आज इतना माल दे दो, अल्लाह ताला के पास भी सब सारी, इस्लाम तो बहुत बैलेंस दीन है ना, तो एक साल गुजरे उस माल पर, उसको हौला ने हौल कहते हैं, एक साल गुजरने के बाद उसमें से 2.5% जो है माल निकाला जाए अल्लाह के राह। अब कभी पैसे आ रहे हैं जा रहे हैं तो साल का शुरू आखिर देखा जाएगा, साल का शुरू और आखिर दोनों में जो है अगर इतना माल है कि जो है 52.5 तोले चांदी आ सकती है तो जो है आपको ज़कात निकालनी पड़ेगी, साल के आखिर में नहीं है तो छोड़ दो। तो साल उस वक्त जबकि पैसा है, जब से लोग रमज़ान समझ लगे बैठे रमज़ान करना बाकी नहीं करना, ऐसा नहीं है, जब से माल आपके पास आया है उसके साल गुजरने के बाद दी जाए। तो साहब ने सवाल किया था कि जो क्या एडवांस भी दे सकते हैं आप लोग, अब सोना चांदी है अब अल्लाह ताला अच्छी हालत रखा है तो एडवांस भी दे सकते। तो ज़कात जो है ये इस्लाम का सर रुकन है, इसकी अहमियत इतनी ज़्यादा है। तो उसके बाद जो है उसके बाद ये जानना ज़रूरी है कि अगर कर्ज़ा अगर है तो कर्ज़ा निकालने के बाद ऐसा होना है तो कर्ज़ा निकालो, उसके बाद क्या वो आदमी साहब नसाब बनता है, नहीं देखो जितना कर्ज़ है वो मिन्हा करने के बाद, कर्ज़ निकालने के बाद क्या तुम्हारे पास इतनी रकम रहती है कि तुम साहब नसाब करार दे सकते हो तो अदा करो। तो अब जो ज़कात किसको दी जाएगी ये सवाल है, तो अल्लाह ताला ने उसके मसारे बयान किए हैं, इन्नम सदक़ात लिलफ़ुक़राए वलमसाकीन वलआमिल अलैहा वलमुअल्लफ़ति क़ुलूबहुम वफ़िर रिक़ाबी वलगारिमीन वफ़ी सबीलिल्लाह वबन सबील, 8 मसारे बयान किए गए। फिर फ़रीज़तन मिन अल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किया फ़र्ज है, फ़ुक़रा मसाकीन और जो ज़कात वसूल करने वाले हैं और जिनकी तालीफ़ क़ल्ब, जिनके दिलों को मोह लेना है वो है, जो गारिमीन हैं कर्ज़ों में डूब गए हैं, वफ़िर रिक़ाब लोगों की गर्दनें आज़ाद करना, गुलामी के लिए छोड़ा था उस ज़माने का, वफ़ी सबीलिल्लाह वबन सबील अल्लाह के राह में, अल्लाह की राह में बहुत बड़ी डरमाई मसाजि मदरसे वगैरह जो लोग हैं यतीम खाने वगैरह सब उसमें आ जाते, और मुसाफिर मुसाफिर उनके लिए भी है, तो ये अल्लाह की तरफ से मुकर किया हुआ फरीज़ा है। सिर्फ इन्हीं 8 मसारिफ में कर सकते हैं, किसी और में नहीं कर सकते, उसको मस्जिद वाले मांगने आए फलां वो बहुत से लोग आते हैं मांगने के लिए तो वहाँ ज़कात नहीं जाएगी, वो ज़कात अदा नहीं होगी। हाँ, ज़कात अदा करने के लिए शर्त है कि नीयत से दे, ज़कात अदा करते ज़कात की नीयत भी करे आदमी, ये माल मैं ज़कात से निकाल रहा हूँ या ज़कात दे रहा हूँ, तो बहुत सारे खर्च कर जाएगा ज़कात की नीयत की, ज़कात नहीं हुई, याद रख दे बता ये करे तो मैं पैसे दूँ साहब, अब नीयत करता नहीं, बोल रहा हूँ 15,000 उससे आने के मैं ज़कात की नीयत करता नहीं होने वाला। ज़कात माल निकालते वक्त आप ज़कात वो देते वक्त किसी को ये नीयत करना ज़रूरी है कि मैं ज़कात दे रहा हूँ, वरना नफिल सदका हो जाएगा, ज़कात अदा नहीं हुई, याद रखो। तो नीयत के मसाइल बहुत सारे थे, मैं उसको बयान नहीं किया, तो जो है ज़कात निकालते वक्त नीयत करना भी ज़रूरी है। तो अब ये ज़कात जो है ये 8 ही मसारे में की जाएगी, उनको मालिक बना दिया जाए, तमलीक ये भी उसूल है, उनको उसका मालिक बना दिया जाए। मस्जिद में किसको मालिक बनाएंगे, मस्जिद तो अल्लाह के, यहाँ किसका अल्लाह को जरूरत है तुम्हारी ज़कात की, अल्लाह चाहते हैं कि बंदों तक तू खजू में नगरी आएँ व तुरद अला फ़राहिम, ये गरीबों में ली जाएगी तुम्हारे उमरा में और गरीबों में तकसीम की जाएगी। तो ज़कात किसको नहीं देना, अब एक सवाल है, ज़कात जिनकी हम औलाद हैं, जो हमारी औलाद है और जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद है, उनको ज़कात नहीं जाएगी, जो सैयद कहलाते हैं इमाम हसन हुसैन की औलाद हैं और इस तरह से हुज़ूर सल्लम के ख़ानदान अब्बास की ख़ानदान हैं और अलवी ख़ानदान है, ऐसे जो लोग उनको ज़कात नहीं दी जाएगी, तो एक जो है शायद हसन या हुसैन है वो ज़कात की खजूर में डाले तो निकाल दिया, निकालो ये जो है लोगों के मालों का मैल है, हमारे लिए हलाल नहीं, निकल कर खजूर तक खाने दिया अल्लाह के रसूल। तो ज़कात जो है जो हुज़ूर सल्लम के ख़ानदान वाले हैं उनको लेना हराम है, तुम अगर उनकी मदद करना चाहते दूसरे तरीके से मदद करो, उतनी तुमको हमदर्दी है अल्लाह के ख़ानदान वालों से तो तुम दूसरे तरीके से मदद कर सकते हैं। तो अब तक तुम्हारे फुकान यही लिखे हैं कि उनको ज़कात लेना हराम है, लोग देना भी हराम है, तो जिनकी हम औलाद हैं उनको हम नहीं दे सकते। अब हमारे माँ बाप को हम ज़कात देंगे तो घर का माल घर मिलेगा, बेटा काट को बाप को दिया, बाप काट को बेटे को दिया, सब यहाँ चलता बाकी लोग महरूम रह जाएंगे। तो इसलिए जो सिलसिला है माँ बाप का, माँ बाप के बाद दादा दादी हैं, उसके बाद माँ, माँ के बाद नाना नानी, इनको नहीं देना चाहिए ज़कात, उनसे लेना भी नहीं देना भी नहीं। इसके अलावा जो है तुम्हारे भाई हैं, तुम्हारे चचा हैं, मामू हैं, खाला हैं, इन लोगों को ज़कात दी जा सकती है।
तो पहले कि जो है जो तुम्हारे रिश्तेदार हैं वो ज़्यादा मुस्तक हैं कि जो है उनकी तुम खबरगिरी करो, दुगना सवाब मिलेगा। एक तो जो है रिश्तेदारों की खबरगिरी का, सिले रहमी का भी मिलेगा, ज़कात अदा करने का मिलेगा। अगर पड़ोसी है तो पड़ोसी का भी। तो ज़कात के इसमें मसाइल में जो है नीयत के मसाइल के अंदर कितनी नीयतें करेगा उतना सवाब मिलने वाला। पड़ोसी है उसकी मदद कर रहा है, रिश्तेदार है उसकी मदद कर रहा है, गरीब है उसकी, जितने अगर आप 10 नीयतें करें तो 14 नीयतें के नमाज के बारे में मस्जिद को आने की। तो उस तरह से किसी भी सदक़े और खैरात के अंदर भी कितनी नीयतें करेगा उतना सवाब मिलेगा आदमी। तो जिनकी हम औलाद हैं, जो हमारी औलाद हैं, उनको ज़कात नहीं दी जाएगी। जो उसके अलावा हैं, जो हमारा जो ट्री है, हमारा जो शजरा है, दरख्त है, उसको छोड़कर आप अपने चचा को, मामू को, खाला, इन लोगों को दे सकते हैं। तो ज़कात देते वक्त उनको मालिक बनाना ज़रूरी है। तो ज़कात हर आकिल बालिग और जवान पर, हर आकिल बालिग पर जो है मजनून पर नहीं है ज़कात। तो अब इसके अलावा जो दूसरे ज़कात के जो हैं कि खेत की पैदावार है, उसको उशर कहते हैं। उशर में मामला वैसा नहीं है, चाहे बच्चा हो, जवान हो, मजनून हो, उस पर फर्ज हो जाएगा। 10 थैले पैदा उशर के माने 1/10, उशर के माने 1/10, निसफ के 1/20। तो जब भी पैदावार आएगी तो जो है उसमें से 10वां हिस्सा निकालना पड़ेगा उसको। 10 थैले होते थैला देना पड़ेगा उसको। जितने साल में दो बार आ रही, एक बार आ रही, कितनी आ रही, वो चाहे वो बच्चा है, बच्चे के नाम से खेत रहते, कभी बाप दादा को कर कर के रहते हैं, वो बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, बस कोई भी क्यों ना हो, 1/10 निकालना पड़ेगा। अगर वो जो है बोरवेल से पानी निकाल करके जो है ये कर रहा है, आपाशी कर रहा है, तो 20वां हिस्सा निकालना पड़ेगा। तो साल में जितनी बर्तवा पैदावार होगी, नहीं उसके अखराजात वगैरह निकालने की जरूरत नहीं, एज इट इज़ जो होती ही फ़ौरन 10 हिस्सा निकाल दो। अब इसके बाद जो है कैटल ब्रीडिंग एक चला है, जानवर पालने का भी उस जमाने में करते थे, आज भी है। तो बकरियों का निसाब अलग है, 40 बकरी होने पर, गायों का निसाब अलग है, ऊँट का निसाब अलग। और जिन लोगों के पास बहुत सारे मकानात हैं, तो मकानात किराए पर चलते हैं, तो किराए की रकम आने के बाद, उसके अखराजात जाने के बाद जो किराए की रकम आ गई, और तिजारती माल है, जो भी तिजारती माल है, तो उस पर जो है ज़कात होगी। साल के आखिर में आप देखा जाएगा कि कितना माल हमारे पास है। अगर वो माल इतना है जो साहिब निसाब बनाने के लिए काफ़ी है, तो उसको साल में बढ़ता निकालना, ज़कात निकालना ज़रूरी। बहुत सारे दुकानें हैं कि स्टेशनरी दुकान है, किराने दुकान है, फलां है, ये है, सब है। तो साल में एक मरतबा उसका आप देखो क्या उसके अंदर इतना माल है कि आदमी साहिब निसाब बन सकता है, तो उसको ज़कात निकालना ज़रूरी। तो एक सरसरी खाका ज़कात का मैं लगते हैं। अल्लाह ताला हम सबको दीन के अहकाम जानने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन वफिल आखिरति हसनतन वकीना अज़ाबन्नार। रब्बना ज़लमना अन्फुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लकुनन्न मिनल ख़ासिरीन। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु यसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। صلاة دائمة مقبولة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.